आपका अपना चैनल डोटी फॉर यू और मलिक आतिफ की तरफ से अस्सलामु अलैकुम। मेरे कुछ ऐसे दोस्त जो कि व्हाट्सएप, फेसबुक, टिकटॉक, स्नैक पे कुछ वीडियोस डाउनलोड करके मतलब वो आगे पीछे दोस्तों को शेयर कर रहे होते हैं। तो आज आप सबके लिए मैं एक ऐसी ही वेबसाइट लाया हूं जिसमें आप वीडियो तो शेयर करेंगे लेकिन उसके साथ आपको एक अच्छी इनकम भी मिलेगी। जैसा कि आप यूट्यूब पे देखते हैं कि कोई ड्रामा वगैरह, न्यू ड्रामा आने वाला हो या कोई भी ट्रेंडिंग में चल रहा हो तो वो सबसे टॉप पे चल रहा होता है और लोग उसको सबसे ज़्यादा देखते हैं। तो इसी तरह आपने उन वीडियोस को शेयर करना है और सिर्फ उस लिंक के ऊपर क्लिक करवाना है और लिंक पे क्लिक करवाने के बाद आप ऐड चलेगा जिस ऐड से आपकी इनकम बनेगी। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपने इस पे अकाउंट कैसे क्रिएट करना है और आपने कैसे वीडियो शेयर करनी है और कैसे आपने इस पे वर्क करना है और कैसे आपने इससे विड्रॉ करना है। अगर आप मेरे YouTube चैनल पे फर्स्ट टाइम हैं तो YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और बेल आइकन पे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो की आपको अपडेट मिलती रहे। तो आइए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे जिसमें मैं आपको पूरी डिटेल से बताता हूं कि आपने इस पे कैसे काम करना है और कैसे आपने इससे एक अच्छी इनकम उठा सकते हैं। आगे कंप्यूटर स्क्रीन पे वेबसाइट का नाम है V2 लिंक्स पर क्लिक करते हैं। आगे डैशबोर्ड पे सबसे पहले हम देखते हैं कि इस पे अकाउंट कैसे बनाना है। साइन अप के ऊपर क्लिक करते हैं। ये पूरी डिटेल आ गई और सबसे पहले आपने अपना नेम लिखना है। नाम लिख लिया। नीचे आपने कोई भी अपनी ईमेल डाल देनी है जो कि आपके पास एक्टिव हो। तो मैं ये वाली डाल देता हूँ। उसके नीचे आप कोई भी अपना पासवर्ड डाल देता हूँ। ऊपर जो पासवर्ड डाला है वही नीचे आपने पासवर्ड डालना है। तो दोबारा वही पासवर्ड मैं इधर इन कर देता हूँ। उसके बाद आपने आई एम नॉट ए रिबूट के ऊपर आपने क्लिक करना है। उसके बाद नीचे आपने आ जाना है आई एम एग्री टर्म्स ऑफ यूज़ के ऊपर आपने क्लिक करके नीचे आपने रजिस्टर्ड नाउ के ऊपर क्लिक कर देना है। आपके पास आपकी ईमेल के ऊपर एक वेरिफिकेशन कोड आएगा जो आप कंफर्म करेंगे तो आपका अकाउंट बन जाएगा। उसके बाद हम चलते हैं जी, इसको लॉगिन करते हैं। जी तो ये आ गया इसका डैशबोर्ड। शॉर्ट लिंक के ऊपर आपने क्लिक करना है और आपने चले जाना है आपने आ जाना यूट्यूब पे। मतलब किसी भी वीडियो का लिंक आप लेना चाहते हैं तो वो आप लिंक इधर से लेंगे। मतलब मैं लिंक ले लेता हूँ, इसका लिंक मैं इधर से ले लेता हूँ। कॉपी हो गया। उसके बाद आपने वेबसाइट के अंदर आ जाना है। फिर आपने लिंक पेस्ट करना है। उसके बाद आपने इसे शॉर्टन करना है। उसके बाद आप इसके आगे जो कुछ भी लिखना चाहते हैं, नात लिखना चाहते हैं या अपना नाम लिखना चाहते हैं, कुछ भी आप लिखना चाहते हैं। मतलब किसी ड्रामे की जो है ना वो एपिसोड लिखना चाहते हैं। मतलब कि इस लिंक के ऊपर क्लिक करके लोग विज़िट करें जिससे आपको अर्निंग होगी। तो मैं इधर लिख देता हूँ जी, हानी ड्रामा फर्स्ट एपिसोड कर लेते। ये देख ले नीचे आपका लिंक भी शॉर्ट हो गया और नाम और साथ ड्रामे का नाम भी लिखा हुआ आ गया है, फर्स्ट एपिसोड। इसे आपने कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपने फेसबुक पे आ जाता है। तो फेसबुक पे आपने फ़ोटो के ऊपर क्लिक करना है। इधर से आपने जो भी एडिट किया होगा फ़ोटो वो आपने उठा लेना है। जो भी आपने ड्रामे का फ़ोटो एडिट किया होगा या डाउनलोड किया होगा, जो भी किया होगा उसके ऊपर आपने क्लिक करना है। तो मैंने ये किया हुआ है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपने इसे ओपन कर लेना है। उसके बाद आपने इधर अपना लिंक लिंक पेस्ट कर देना है। तो ये देख लें ये ऊपर आ रहा है। उसके बाद आप इसे जैसे ही पोस्ट करेंगे तो ये जो जो लोग देखेंगे या जो जो इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो उस चीज़ की आपको अर्निंग आपकी वेबसाइट पे आपको मिलती रहेगी। मतलब अगर आप करते हैं फेसबुक पे करते हैं, व्हाट्सएप पे करते हैं या किसी को भी शेयर करते हैं तो इसकी आपको अर्निंग मिलती रहेगी। इस पे जितने क्लिक होंगे उतना आपको बेनिफिट मिलता रहेगा। उसके बाद हम चलते हैं जी इसके पेमेंट सेक्शन में। जिधर आपने विड्रॉ लेना है
मतलब आपका जो बैलेंस होगा वो इधर आपको शो होगा, अवेलेबल बैलेंस। अगर आप विड्रा लेना चाहेंगे तो पेंडिंग, मतलब आप विड्रॉ लगाएंगे तो वो आपका इधर शो होगा, और जैसे ही आपको मिलेगा तो वो मतलब बाकी जो हिस्ट्री वगैरह होगी आपको रिसीव हो जाएगा, तो वो आपकी इस साइड पे आ जाएगा। उसके बाद रेफलर, रेफलर के अंदर आएंगे आप। ये आपका रेफलर लिंक है, इस लिंक को आप क्लिक करके कॉपी करके पेस्ट कर, आपके लिंक से अगर कोई ज्वाइन करता है तो उसका आपको प्रॉफिट जो मिलता है वो मिलता है 25%। मतलब अगर वो उस पर काम करता है आपके लिंक से बना के। तो अब चलते हैं विड्रॉ पे, जो कि लोगों ने विड्रॉ लिए हैं और कितने कितने विड्रॉ लिए हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। पेमेंट प्रूफ के अंदर आना है, तो आप नीचे चेक कर सकते हैं कि लोगों ने कितने कितने विड्रॉ लिए हुए हैं। इसने $4 लिए, इसने $4 लिए हुए हैं, इसने $12, इसने $2, इसने 5, इसने भी 5, इसने 3, इसने 2, इसने भी 2, इसने 4, इसने 2, इसने 80। ये देखें, मतलब जैसे जैसे लोगों ने काम किया उस हिसाब से सब ने अपना अपना विड्रॉ लिया है। तो ये थी आज की वीडियो। आपने वीडियो का लिंक शॉर्ट करके और कहीं भी आप उसे शेयर करते हैं तो उसमें आपको जितने क्लिक्स मिलते हैं उसकी आपको इनकम, तो उसकी आपको बहुत अच्छी इनकम मिलती है।